ਦਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ ਧੰਨਵਾਦ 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 ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਓ ਯੇਸ਼ੂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸਭ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਕਰੀਏ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਕਰੀਏ ਇਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਕਰੀਏ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਕਰੀਏ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਹਾਨ ਪਿਤਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਧੰਨਵਾਦ ਬਲਿਦਾਨ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹੈ ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀਏ ਓ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦਾ ਲਾਰਡ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਪ੍ਰਭੂ ਯੇਸ਼ੂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਅੱਜ ਮਹਾਨ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਸਭ ਦਾ ਸਭ ਦਾ ਥੋੜੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੀਏ ਧੰਨਵਾਦ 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 ਓ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਅੱਜ ਮਹਾਨ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਓ ਮੇਰੇ ਮਹਾਨ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪਣੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬਿਨਾਂ ਜੋੜੀਏ ਯਿਸੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਓ ਮੇਰੇ ਮਹਾਨ ਜੀਵਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੇਰਾ ਪਰ ਜਾ
नीचे आती है हालेलुया हालेलुया मिल जांदी बरकत दुख दूर हुंदा है फिर फायदा फायदा कीतियां दवावां दा जरूर हुंदा है हालेलुया हालेलुया असी परमेश्वर दे विच लवलीन हो जाना है खो जाना है परमेश्वर दे विच असी इस तरह हो जाना है और साडे विच का ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਸੀ ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਹੱਥ ਉਠਾਤੇ ਹੋਏ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਪ੍ਰੇਸ ਦਾ ਲਾਰਡ ਹਾਲੇਲੂਯਾ नच नच के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे नच नच के नच नच के आज
छोटे बच्चे पिंड मजारी दे सो बच्चे ना मिलके भजन गावांगे परमेश्वर की बड़ाई होवे। मौसम ने दिल ना बजाया साजिया जे मौसम ने दिल
परमेश्वर धन्यवाद करते सच प्रभु तुसी इस पवन दे लई प्रभु जी अपने लोगों चुने प्रभु जी धन्यवाद करते प्रभु जी और रबा इस चर्च नूं तुसी वधा
ਵਧਾਉਣਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇਸ ਚਰਚ ਦੀ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਧਾਉਣਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਭੈਣ ਨੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦੇਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਰਕਤ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦੇਣਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਰੇ ਅਰੇਂਜ ਲਈ ਸਾਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇਸ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਨ ਮੌਜੂਦ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦੇਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਹਿਮਾ ਅਤੇ ਵਡਿਆਈ ਲਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਖਾਦਮ ਜਨ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਵਿੱਚ ਕਵਰ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਅੱਜ ਜੋ ਵੀ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਖੋਭ ਸਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਨ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦਾ ਸਬੱਬ ਬਣ ਸਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਬੰਦਗੀ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੰਤ ਤੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੁਆਰਾ ਚਲਾਉਣਾ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੁਆਰਾ ਗਾਈਡ ਕਰਨਾ ਬਲੈਸ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਲਈ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪੂਰੀ ਕਲੀਸਿਆ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਹਰੇਕ ਜਨ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਸਹਾਇਤਾ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਹੋ ਸਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਦੀ ਮਨਾਂਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣੀ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਸੀਂ ਦਿਆ ਕਰੋ ਫਸਲ ਕਰੋ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਔਰ ਰੱਬਾ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਬਾਕੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦੇਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਸਾਰੀ ਦੁਆ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨੂੰ ਸੁਣੋ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਯਿਸੂ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆਮੇਨ ਆਮੇਨ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਲਹੂ ਆਪਣਾ ਬਹਾਇਆ ਉਹਦੇ ਪਾ ਕੇ ਲਹੂ ਦੇ
ਸਵਰੀਗਾ ਦੀ ਰਾਹ ਖੁੱਲੀ ਯਸੂ ਅੱਜ ਆ ਗਿਆ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਰਾਹ ਸਮਝਾ ਗਿਆ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਰਾਹ ਸਮਝਾ ਗਿਆ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਰਾਹ ਸਮਝਾ ਗਿਆ ਛੱਡ ਝੂਠ ਇਸ ਸੱਚ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਯਸੂ ਨਾਸਰੀ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਯਸੂ ਨਾਸਰੀ ਆਇਆ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਤੋਂ ਛੁਡਾਉਣ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਯਸੂ ਨਾਸਰੀ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਯਸੂ ਨਾਸਰੀ ਆਇਆ ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਤੋਂ Praise the Lord. Hallelujah. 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 Gaawange. हाँ हैप्पी ना मिलके आराधना करांगे परमेश्वर की विदाई करांगे परमेश्वर की मेहरबानी ना मिलके दुआ करांगे सना ना मिलके दुआ करांगे और ज्ञान के परमेश्वर का धन्यवाद होए मैक दे दियो सना मिलके दुआ करांगे हालेलुया थैंक यू लॉर्ड जी धन्यवाद प्रभु जी ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਜਿੰਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਸੀਂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਅੱਛਾ ਦਿਨ ਦਿਖਾਇਆ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡਾ ਥੈਂਕਸ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਭਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਬਲੈਸ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਅੱਜ ਜਨ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਭਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਲੀ ਜਾਣੇ ਨਾ ਪਾਏ ਮੇਰੇ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਬਲੈਸ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਜੋ ਵੀ ਅੱਜ ਵਚਨ ਹੋਏ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਲੈਸ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਜੋ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਲੋਕ ਨੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅਨਜਾਣ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਹ ਸਭ ਜਨ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਬਚਣ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਗਿਆਨ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪ੍ਰਭੂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੰਗਦੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਵੀ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਗਾ ਜਾਵੇ ਬਚਾ ਜਾਵੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਰਗੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਇੱਕ ਚੰਦ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਸੁਪਰ ਡੁਪਰ ਬਲੈਸ ਕਰੋ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਕੋਈ ਕਮੀ ਆਉਣ ਨਾ ਪਾਏ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਚੰਨ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਭਵਨ ਚੋਂ ਖਾਲੀ ਨਾ ਜਾਣੇ ਪਾਏ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡੇ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਚ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਆਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਇੱਕ ਕੰਮ ਨਿਆ ਤੂੰ ਕਰੇਗਾ ਦੀਆ ਬਨ ਮੇ ਦਰਿਆ ਬਹੇਗਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਨਿਆ ਤੂੰ ਕਰੇਗਾ ਦੀਆ ਬਨ ਮੇ ਦਰਿਆ ਬਹੇਗਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਨਿਆ
तू करेगा, दिया बान में दरिया बहेगा, एक काम नया तू करेगा, दिया बान में दरिया बहेगा, हर दरवाजा जो बंद खुल जाएगा, हर तेरे रूह से
तेज आंधी का जैसे सनाटा, बरसे बाद यूं तेरी बपाता। मिलके बोलेंगे, तेज आंधी का जैसे सनाटा, बरसे बाद यूं तेरी बपाता। तेज आंधी का जैसे सनाटा, बरसे बाद यूं तेरी बपाता। उठाते हुए हालेलुया, परमेश्वर में महिमा करते हुए हालेलुया। सो साडे विचकार गॉस्पल सिंगर रेमका सौंता है, असीं इन्हां नाल मिल के आराधना करांगे, परमेश्वर की महिमा करांगे।
परमेश्वर की बड़ाई करांगे। हालेलुया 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 हालेलुया। सो परमेश्वर का धन्यवाद होए। सो परमेश्वर की असी बड़ाई करनी है, परमेश्वर की महिमा करनी है, इस करके असी बुलाए गए हाँ, सदे गए हाँ, चुने गए हाँ, अलग किए गए हाँ कि असी परमेश्वर की वड्याई करिए। हालेलुया असी परमेश्वर की वड्याई करिए, असी परमेश्वर की महिमा करिए। हाँ जी शुरू करेंगे प्रेज़ द लॉर्ड जीसस। आदरीय प्रभु यीशु मसीह जी पवित्र हजूरी दे विच परमेश्वर दे खादम जन लोकां दा और आई हुई सारी संगत दा स्वागत करदे हां और सबना नूं जय मसीह दी आखदी हां। सो खुदावन खुदा दे नन्हे नन्हे बच्चे और खुदा दी सताइश करन वालियां इस जगह ते भैणां और खुदा दे जन पास्टर जैरसी और खुदा दे वर्शिपर ब्रदर हैप्पी जी बहुत ही रूह दे नाल सबना ने सताइश की। आइए इन्हां दे वास्ते सबना ने जोरदार ताली बजाए, जोरदार ताली बजाए खुदा दी सताइश के लिए। हालेलुया इन्हां ने अपने दिल दे नाल खुदा दी सताइश की है, इन्हां ने जोरदार ताली बजाए खुदा इन्हां नूं होर वधावे, परमेश्वर दुनिया के शोर तक इन्हां नूं गवाह ठहराए और दुनिया इन्हां नूं देखे कि सचमुच परमेश्वर दे सताइश करन वाले लोग हन। क्योंकि सचमुच जो अपने आप नूं नहीं देखदे सो परमेश्वर की सताइश करते परमेश्वर उन्होंने गुजे नहीं रहन दिता, दुनिया के शोर तक उन्होंने गवाह डरा। बोले हालेलुया। सो जिस तरह वचन दे विच लिखा हुआ है असी ओदे तो बिना कुछ भी नहीं है, ओदी सामर्थ दे बिना असी कुछ भी नहीं है। जो ओदी सामर्थ नूं पाउंदे हां ते असी ओदी गवाह ठहराए जाने। बोले हालेलुया हालेलुया। सो मैं बड़े दिन दियां आए हुए अजीजा नूं, इस नगर निवासियां नूं और चर्च के सारे लोगों नूं, परमेश्वर के खादमां नूं जिन्हां क्वायर ने इस जगह ते गाया पर भरावां ने गाया, उन्हां सबना नूं मेरे वालों बड़े दिन दियां बहुत बहुत बधाइयां और नवे साल दियां भी नाल दी बधाइयां। हालेलुया ताली भी आते। थैंक यू पासी जी। और इस तरह मैं चाहनी हाँ कि तुसी ताली बजा के खुदावन खुदा दी मेरे नाल भी सताइश करिए। आई असी जबूर गा के खुदा नूं महिमा देवांगे क्योंकि ओदियां सिफतां सारा जग गा रहा। बोले हालेलुया मेरे रावा
सचमुच ओहदे हाथ दीआं कारागरियां देखदे होए असीं आनंद विच भरदे हाँ सो असीं भी ओहदे हाथ दी कारागरी ना मंगा मेरे दिल नूं पाक बना दे यीशु पाक बना दे यीशु कुछ होर ना मंगा मेरे दिल नु पाक बना दे यीशु कुछ होर ना मंगा मेरे दिल नु पाक बना दे यीशु
होर ना मंगा मेरे दिल नु पाक बना दे यसु कुछ होर ना मंगा। आइए मेरे नाल सब जन मिलके मेरे दिल नु पाक बना दे यीशु कुछ होर ना मंगा मेरे दिल नु पाक बना दे यीशु। हालेलुया हालेलुया। सो परमेश्वर का धन्यवाद होए, परमेश्वर की बड़ाई होए। असि वचन सुनना है, वचन तो बाद बच्चों का डांस भी है। परमेश्वर का धन्यवाद होए। सो सब ने बंदगी प्रार्थना च बने रहना है। खुदा दे सेवक अगे आएंगे, अज दे संदेश देंगे, अज दी बाणी सुनाएंगे और सब लोग बरकत पाएंगे। उस तो पहला सिस्टर सुनीता जी पिंड जलंधर तीना तो हैं, जलंधर शहर तो, असी इन्हां नाल मिलकर दुआ करेंगे और अज दे वचन विच जावांगे। परमेश्वर दे सेवक पास सीखांगे। परमेश्वर की बड़ाई होए। हालेलुया। सब नु जय मसीह की, सब नु बड़े दिन दिया बहुत बहुत मुबारक होन और एडवांस वेज तुहानू नवा साल भी मुबारक होवे। खुदावंद दा शुक्र धन्नवाद जिस प्रभु ने सानू समा दिता कि असीं फिर पिंड मजारी दे अंदर आके अपने परमेश्वर दे नाम नु उच्चा कर पाए हां। हालेलुया। तुसीं जो समा कढ़ के आए हो खुदावत तुहानू बहुत सारी बरकत देवे। अज जो आप बहुत सारिया वीडियो देखिया आ जिन्हां विच असीं देखिया है जदों जदों यीशु असीं अगे अगे जा रहे हैं तो लोग उन्हां दे पिछे पिछे जा रहे हैं और बहुत सारे अन्या ने अखियां पा लिया, बहुत सारे जो अधरंगी सीगे चंगे हो गए और सीधे कोड़ी यीशु मसीह दे कोल आए और कोड़ उन्हां दा चंगा हो गया। अन्या ने अखियां ले लिया यीशु मसीह दे मगर आके, बहुत सारे रोगां वाले रोगां तो आजाद हो गए। अज जो जिन्ने लोग यीशु मसीह दे पिछे आ रहे सीगे कईयां ने दुखां तो आजादी पा ली, कई भुखे सन उन्होंने यीशु मसीह दे कोल आके भोजन उन्हां नूं मिल गया, कोई भी खाली नहीं गया। इस तरह अज असी भी जो यीशु मसीह दे पिछे आए हाँ तो असी खाली वापस नहीं जा। मैनू विश्वास है, उम्मीद है कि असी बहुत वड्डी बरकत लैके जावांगे इत्थों, क्योंकि असी ठंड बच्चे काफ़ी असी सफ़र करके आए हाँ। बड़ी असी कोशिश ना बड़े दद निके निके बच्चे अपने ठंड में तैयार किए, अज जो असी खाली वापस नहीं जावांगे। इसलिए जो असी रूह ना बंदगी की तो जो खुदा दे दास वचन लैके आएंगे असी बड़े तन ते मन दे नाल असी दिल दे नाल वचन सुनना है और असी दो प्रार्थनावां करनियां आ। किस तरह, एक सब तो पहला असी प्रार्थना करांगे भैन शीला जी जो अज इंग्लैंड दे अंदर और जिन्होंने ये भवन सानू बना के दिता आ कि असी इहदे विच आ के खुदा की आराधना कर सकीए। असी भैन शीला लई वास्ते इक सारिया ने प्रार्थना करनी आ कि खुदावन जिन्नियां उन्हां दियां जो भी जरूरतां आ, जो भी खुदावन उन्हां दे बोझ आ प्रभु जी, उन्हां दा कोई बोझ आ बहुत वड्डा, प्रार्थना करनी सब ने, क्योंकि वचन दिखा जिथे तुसी मैनू पुकारोगे तो मैं तुहानू उत्तर देवांगा, है ना। तो इसलिए जिथे दो जां तीन इकट्ठे होंदे उत्थे यीशु मसीह कहिंदे मैं हाजिर हाँ, तो सानू विश्वास है कि यीशु मसीह वादे नाल साडे विचकार आ। तो असी अज भैन शीला जी सब ने पहला प्रार्थना करनी, उस तो बाद असी वचन ने प्रार्थना करेंगे। सब प्रार्थना की है भैन शीला का जो बोझ आ खुदावन दूर करे। हालेलुया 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 हालेलुया। यीशु राजा दया करो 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 दया करो। प्रभु अपनी बेटी ते दया कर दया कर दया कर दया कर दया कर दया कर दया कर, अपनी बेटी ते दया कर दया कर दया कर। तरस खा तरस खा तरस खा तरस खा तरस खा तरस खा प्रभु।
दया करो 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 यीशु राजा अपनी बेटी का बोझ चक लै खुदावंदा प्रभु तू बेअमीदा चमीदा पैदा कर दे पहाड़ नु मैदान कर दे खुदावंदा ओ प्रभु जी जो तेरी बेटी तेरे नाम दे वास्ते खड़ी हुई है प्रभु जी ओदे सारे बोझ लै ला मेरे खुदावंदा ओ खुदावन जो तेरा काम कर रही है खुदावंदा उन्हें बड़ी आशीष से बरकत दे खुदावंदा प्रभु शैतान शर्मिंदा होवे तेरी बेटी से ठहरे खुदावंदा ओ रबा बाबा भी बारी सिंदा रवी साखांदा लरी ला रबा बाबा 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 ओ री बाबा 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 री बारा रा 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 री साखांदा लरी बाबा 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 ओ री बाबा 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 री ला रा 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 री रा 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 बाबा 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 ओ री बाबा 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 री ला रा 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 ओ री बाबा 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 सिखांदा लरी बाला रा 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 ओ री बाबा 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 री रा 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 बाबा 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 री ला रा रा ओ पिता अपनी बेटी का बोझ चक ला मेरे खुदा बोझ चक ला अपनी बेटी का खुदावंदा ओ प्रभु दुष्ट शर्मिंदा कर दे खुदावंदा ओ प्रभु तेरी बेटी अज बड़ी फतेह पावे खुदावंदा बड़ी फतेह पावे खुदावंदा सारा जलाल तेरे नाम में सारा जलाल तेरे नाम में थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू जीसस हालेलुया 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 खुदावन तेरा शुक्र तेरा धन्यवाद मेरे सर्वशक्तिमान सजे जिंदे जोहवा प्रभु जी तेरे बच्चों ने जो पुकारिया प्रभु तानू तुसी सुन लिया है मेरे खुदावंदा पूरा विश्वास है तुसी जल्द तो जल्द अपने बेटे को बड़े खुदावन पिता आंसर दे नाल खुदावंदा ओनू पिता बोझ चकोगे ओदा खुदावंदा खुदावन अपनी बेटी भैन शीला नू खुदावन तुसी आजाद कर खुदा सारी टेंशन फिक्र परेशानी तो आजाद कर प्रभु उते वड्डी दया कृपा कर प्रभु जी चाहे अज साडे विचकार नहीं आ पिता जी चाहे परदेश दे अंदर प्रभु तू दूर ते नजदीक दा खुदा है अपनी बेटी दे सारे बोझ लै लै खुदा बंदा खास करके मैं उस परिवार लई प्रार्थना करदी हां जिन्हां ने अज खुदा बंदा पिता जी इह सारा अरेंजमेंट कीता है प्रभु खुदावंदा मैं पेंशीलां दी चाची जी उन्हां लई प्रार्थना करदी हां खुदावंदा उन्हां नूं बड़ी आशीष ते बरकत दे प्रभु जी इन्हां दे भी हर एक खुदावंद तू मसलियां नूं हल करना प्रभु इन्हां दे भी बोझ लैने प्रभु जी खुदावंद तुहाडी बेटी साडी भैन जो चाहुंदी इन्हां लई हो जाए मेरे खुदावंदा इन्हां ते वड्डी दया कृपा कर जिन्हां भी खुदा प्रबंधकां लई मैं प्रार्थना करदी जिन्हां ने इस बंदगी का प्रबंध किया प्रभु एक एक नूं बड़ी आशीष ते बरकत दे खुदावंदा और प्रार्थना कर दी यीशु राजा जी खुदावन जिन्हें तेरे लोग आए आ प्रभु तेरी बंदगी आराधना कर एक एक नु बड़ी आशीष ते बरकत दे खुदावन दा इस भवन ते हमेशा तेरिया अखियां लगे रहन ताडे कान इस भवन ते लगे रहन प्रभु खुदावन जब जा तेरे लोग इस भवन जाके पकार दे प्रभु तुसी सुन के उन्हां लोगों नु खुदावन उत्तर देना प्रभु जी खुदावन जिन्हें अज तेरे बोचे बोझ लैके आए आ एक एक दे बोझ नु चक लो मेरे प्रभु जी खुदावन तेरे लोग आजाद होकर अपने घर वापस जान खुदावन ते जिंदा गवाहियां ना खड़े हो जान प्रभु जी सारा जलाल तेरे नाम में मिले पिता जद खुदावन वचन पिता वचन खुदावन तारी बाणी दा हुण समां आ प्रभु जी मैं खुदावन इस समय नूं तुहाडे सामर्थ हथ वे देने पिता तुहाडे दास जो वचन लैके आउण अपने दास नूं रूह दा ताया होया दुगणा मसा देना प्रभु जी अग दे शोले बना के इस्तेमाल करना प्रभु ओना बोलन ताडा आत्मा ओना द्वारा बोल के एक एक ना गल बात करे पिता ओना दे मुंह नूं अपने वचना ना भर देना मेरे खुदावंदा खुदावन जदो खुदावन वचन सर तक पहुंचे एक एक दे जिंदगियां नूं खुदावंदा त्रास देने वाला वचन हो सके प्रभु बहुत सारा फल लियाउण वाला वचन हो जाए पिता जी दया कृपा करो साडी सब दी पिता अगवाई करो वचन सुनने वाला एक एक दा मन बना दो प्रभु जी तेरे दास नूं सिर तों लैके पैर दीआं तलीआं तक तेरा हथ ने अगदे शोले बना के इस्तेमाल कर प्रभु अगले समय साढ़े सारे अगवाई करो बेनती सुनिया कबूल किया ताडे बेटे अपने मुक्तिदाता यीशु मसीह के नाम से मंग लेने आमेन आमेन आइए इससे अगला समा खुदा दास खड़े हो जाइए सब आदर दईए खुदा दे वचन आ रहा साढ़े विच आदर दईए खड़े हो जाइए सब Hallelujah! Hallelujah!
हालेलुया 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 हालेलुया। हाँ जी आज ते प्रोग्राम दिए बड़ा दिन ते नवे साल दिया सारे बहुत बहुत मुबारक हो। सो प्रभु जी तुहानू बहुत सारी बरकत देन। सो बहुत अज अच्छा सारा कुछ किया बहुत कह सकते हैं भैन भाई बच्चे बड़े ही उत्साह आए बड़ी खुशी ना सारे इकट्ठे हुए। सो कह सकते हैं कि बहुत अच्छा इंतजाम किया गया बहुत खाने का इंतजाम बढ़िया सारा कुछ ही बहुत बढ़िया किया गया इस वास्ते प्रभु जी का धन्यवाद होवे हालेलुया। और असी अज भैन जी शीला नूं याद करते हैं कि वह भी साढ़े विच सुजे तो कितना होर भी बढ़िया हुंदा। सो जिथे भी हन प्रभु जी उन्हां दी मदद करन धन्यवाद हालेलुया। सो सारे परिवार के वास्ते प्रभु जी का धन्यवाद। और मैं देखदा कि खुदा का घर किन्ना सुंदर किन्ना अच्छा और किन्ना वधिया लग रहा और सारे ही भैन भाई बच्चे बैठे किन्ना अच्छा लगता सारे बहुत वधिया हो रहा हालेलुया। और कैसा दे बच्चे किन्ने सजे हुए हालेलुया हालेलुया। और बड़ी बड़ी कोशिश ना बच्चों तैयार किया गया और जो बच्चों देखिया तो बहुत अच्छा लगा बड़ा मन खुश होया। सो असी सारिया गल्लां दे वास्ते परमेश्वर का धन्यवाद करते। और मैं एक उस परसन नूं तुहाडे अगे लैके आना चाहुंदा जिहड़ा बहुत ही सुंदर आ हालेलुया। मैं तुहानूं तुहाडे अगे उस कह सकदे आ खास परसन नूं लैके आना चाहुंदा जिहड़ा बहुत ही सुंदर है जिहड़ा सारिआं नूं सुंदर बणाउंदा उह कौण है जी ਉਹ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਯੋਹੰਨਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਅਧਿਆਇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਵਚਨ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਰਚਿਆ ਗਿਆ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਆਖਿਆ ਸ਼ਬਦ ਦੇਹ ਧਾਰੀ ਹੋਇਆ ਔਰ ਵਚਨ ਲਿਖਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਸ ਤੋਂ ਕੀ ਹੈ ਰਚਿਆ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਸ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਅਜੀਜ਼ੋ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਰਜ ਹੈ। ਐਵੇਂ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਕੁਛ ਕੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਰਚਿਆ ਗਿਆ। ਸ਼ਬਦ ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਹਾਂਜੀ ਬੱਚੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਸ਼ਬਦ ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਆ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਹਨ ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਸੋ ਅਜੀਜ਼ੋ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਦਾ ਜੋ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ। ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਕੀ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਕੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਹਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਜਾਣਦੇ ਆ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜੋ ਸਟਾਰ ਹੈ ਇਹਦੀ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸਟਾਰ ਦੇਖੋਗੇ। ਲੋਕ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਾਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਆ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਰਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਜੀ ਤਾਰਾ। ਤੁਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਰੇ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਦੇਖੋਗੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਹੋਏਗਾ। ਔਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਬਾਰੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਆਉਣ ਬਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਸੋ ਅਜੀਜ਼ੋ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਇੱਕ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਬੋਲੋ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਇੱਕ ਕੀ ਹੈ। ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਇੱਕ ਉਹ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੀ। ਸੋ ਅਜੀਜ਼ੋ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਪ ਵੱਧ ਗਿਆ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੂੰ ਮਾਨਵ ਜਾਤੀ ਉੱਤੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਦਮ ਜਾਤੀ ਉੱਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੂੰ ਤਰਸ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਰਕ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਨਰਕ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ
सो नरक तो बचाने वास्ते परमेश्वर ने अपने बेटे यीशु मसीह को इस संसार उत्ते भेजा। बोलो हालेलुया। यीशु मसीह को इस संसार उत्ते भेजा और यीशु मसीह ने आन के सारे लोगों की यीशु मसीह ने की आख्या मैं सेवा करवाने वास्ते नहीं करन दे वास्ते आया। वो परमेश्वर सिगे, वो शक्तिशाली सिगे, वो बहुत कैसे थे समय दे मालिक सिगे, बड़ी शक्ति दे मालिक सिगे, सब कुछ करते सिगे, वो जो भी करना चाहते सिगे वो सब कुछ ही करके दिखाते सिगे, लेकिन उन्होंने अपना बड़ापन नहीं दिखाया, अपना अपने आप को छोटा करके दिखाया। और बाणी विच लिखा परमेश्वर ने यीशु मसीह नूं ओह नाम दिता जो सब नामां तों की है उत्तम नाम। हालेलुया। बोलो हालेलुया। सो क्रिसमस त्यौहार जो है इहदे विच सानूं मिलदा की है, असीं अज इह सिखांगे। हालेलुया। क्रिसमस त्यौहार विच सानूं की मिलदा है? क्रिसमस त्यौहार विच सानूं बहुत एक बड़ी खुशी मिलदी है। हालेलुया। त्यौहार विच सानूं की मिलता है जी? खुशी मिलती है। बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते लेकिन उन्हां दा वक्खरे मतलब है। क्रिसमस जो त्यौहार है उहदे विच सानूं खुशी मिलती है। आइए असीं देखते हाँ कि जदों यीशु मसीह संसार उत्ते आए तो ऐदां ही अचानक ही नहीं आ गए। यह नहीं सी कि लोगों को पता नहीं सी यीशु मसीह आ गए, लोग हैरान नहीं हुए कि अच्छा यीशु मसीह आ गए, ऐदां नहीं। एक राजा जरूर हैरान होया क्योंकि जो उन्हें पता लगा कि एक राजा पैदा होया, एक मुक्तिदाता पैदा होया, तो वो जरूर हैरान होया। मतलब क्या वो अपने सारे राज सने घबरा गया कि मेरे राज दे विच एक राजा पैदा होया। और उन्हें बहुत प्रॉब्लम हुई, उन्हें लभण की कोशिश की यीशु मसीह नूं। और हाँ जी आइए असीं पढ़ांगे कि क्रिसमस जो त्यौहार है, बड़े दिन का जो दिन है, बच्चा ने गीत गाया बड़े दिन बड़ा दिन आया, ऐदा कर रहे थे ना बड़ा दिन आया है ना। हालेलुया। सो आइए बच्चे ने बहुत अच्छा गाया क्योंकि मैं एक चीज देखता सी कि बच्चे स्टेज पे आन के फर्स्ट टाइम गा रहे और बड़े हौसले नाल गा रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओ इन्हां बच्चों के वास्ते थोड़ा ताली बजाइए। क्योंकि फर्स्ट टाइम कोई भी स्टेज पे होता तो उसके वास्ते बड़ी प्रॉब्लम होती है, बड़ा उन्हें मुश्किल होता है। और मैं भी जब तो पहली बार स्टेज पे आके बोलिया सी मैनू भी कोई प्रॉब्लम नहीं सी हुई। हालेलुया। हालेलुया। हाँ जी आइए असी देखांगे लूका दी अंजील, हाँ जी 2:10 विच देखांगे कि क्रिसमस जो त्यौहार है ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਆਨੰਦ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਸੰਸਾਰ ਉੱਤੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਔਰ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਸੀ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ थोड़ा बेस सुन सी। हालेलुया। यीशु मसीह दे आउण तों पहला बहुत सारे नबियां ने पैगाम सुनाया, बहुत सारे अगम वाक हुए। मेरे को समा नहीं है कि मैं तुहानू सारियां गल्लां सुना सकां, बहुत कुछ सिखण वास्ते है। हालेलुया। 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 असीं सारी जिंदगी विच सिखी जा रहे हां और जिन्ना क आ गया ओनू सिखाई भी जा रहे हैं क्योंकि बहुत कुछ सीखने वास्ते है। मैनू जदों कुछ नवा सीखने वास्ते मिलता है तो मैनू बड़ी खुशी हुंदी है कि मैं इहदा बयान करांगा सुणावांगा। सो अजीजो मैं यही तुहानू दसना चाहुंदा कि मन ला के सीखिए, बहुत कुछ सीखने लई मिलता है। जदों असीं बहुत कुछ सीखते हैं तो उन्ना कुछ सीख के सानू बरकत मिलती है, उहदे मुताबक असीं अपने जीवन नू चलावांगे, साडे जीवन विच शांति तसली बड़ियां सारियां बरकतां परमेश्वर दे असी जिन्ना सिखदे उन्ना परमेश्वर दे असी नजदीक जा रहे हैं। तो जिन्ना असी परमेश्वर दे नजदीक है उन्ना ही असी दुखां दर्दां तो बच सकते हैं, परेशानियां तो की है बच सकते हैगे हैं। सो आइए असी देखते हैं कि जदों यीशु मसीह आए तो उस तो पहला बहुत सारे नबियां ने बहुत बहुत समय पहला बहुत सारे नबियां ने यह अगम वाक बोले कि यीशु मसीह आ रहा, यीशु मसीह दे आउण दे पैगाम सुनाए। जदों मौके ते यीशु मसीह आ गए और मौके ते
बहुत वड्डी खुशी सुनाउण वास्ते परमेश्वर दे फरिश्ते परमेश्वर दे दूत स्वर्ग तो उतर के आ गए। हालेलुया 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 हालेलुया। हां जी आइए असि पढ़ांगे लुका 2 अध्याय उदी 10 आयत। तद दूत ने उन्हां नूं आख्या। हां जी हां जी एक दूत ने रण दे विच अजाली जिहड़े अपने पशुआं नूं दे बेटा बड़ा बेटा रॉबिन दा बड़ा ब्रदर इसराइल विच गया सीगा और उन्हें जाके देखा कि जिथे यीशु मसीह उन्हें दस्या कि जिथे यीशु मसीह पैदा हुए और थोड़ा ही दूर अजाली जिहड़े है रण दे विच अपने पशुआं दी देखभाल करदे सी अपने पशुआं नूं संभालदे सीगे रण विच अजाली बैठे सीगे और वह अपने पशुआं दी देखभाल विच थोड़ा नगर तो बाहर सीगे ज्यादा दूर नहीं सी नजदीक ही सीगे और जिहड़े अजाली बैठे है और उन्हां नूं खबर सुनाउण वास्ते एक दूत उतरिया एक स्वर्ग तो फरिश्ता आया कहिंदा आओ तुहाडे नगर दे विच एक बहुत वड्डी खुशी आई है। बोलो हालेलुया हालेलुया। हाँ जी पढ़िए। तद दूत ने उन्हें आख्या। हाँ जी ना डरो क्योंकि वेखो मैं तुहानू हाँ जी वड्डी खुशी दी खबर सुनाउंदा हां। मैं तुहानू एक वड्डी खुशी दी की है खबर सुनाउंदा हां। एक खुदा दा दूत सुना रहा अजाली जिहड़े पशु चारण वाले उन्हां नूं एक खबर मिली है कि तुहाडे नगर दे विच एक कौन पैदा होया जी मुक्तिदाता पैदा होया है। घबराओ ना डरो ना मैं तुहानू खुशी दी खबर सुनाउंदा हां। हां जी जो सारी प्रजा दे लई होवेगी जो सारी ही प्रजा दे वास्ते है। एक खुशी किहदे वास्ते है जी सारी प्रजा दे वास्ते है। एक खुशी अज तुहाडे वास्ते भी है मेरे वास्ते भी है सारे जहान दे वास्ते है। सो जिहड़े इस खुशी विच नहीं आउंदे ओह तां फील नहीं कर सकदे ओह तां इस खुशी नूं नहीं लै सकदे लेकिन जिहड़े इस खुशी दे विच आउंदे है उहनां नूं खुशी प्राप्त होएगी। उन्हां दीयां परेशानियां चले जाणगियां उन्हां दीयां बीमारियां चले जाणगियां उन्हां दे दुख चले जाणगे उन्हां नूं मन लाउण दी लोड़ है और विश्वास करन दी लोड़ है कि मैनूं खुशी मिल गई। बोलो हालेलुया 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 हालेलुया। ये विश्वास करन दी लोड़ है कि मैनूं खुशी प्राप्त हो गई है। जे असीं खुशी नूं प्राप्त कर लैंदे आ मन लैंदे आ तां अजीज़ो खुशी सचमुच साडे साडे हिरदे विच कम करेगी साडे जेहन विच कम करेगी साडे पूरे घर खुशी काम करेगी साडे परिवार दे विच खुशी काम करेगी परमेश्वर दा आनंद साडे घर विच काम करेगा। बोलो हालेलुया हालेलुया। हां जी 11 जी पढ़िए। भाई दाऊद दे नगर विच हां जी अज तुहाडे लई दाऊद दे नगर दे विच अज तुहाडे वास्ते किहदे वास्ते ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਮੁਕਤੀ ਦਾਤਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਮੁਕਤੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਮੁਕਤੀ ਦਾਤਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਸੀਹ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਸੀਹ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ। ਮਸੀਹ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮਸਾ ਕੀਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮਸਾ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂਤਾ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਹਾਲੇਲੂਇਆ। हाँ जी समय लगी क्रिसमस त्योहार के नाल सानू की मिलता है जी खुशी मिलती है। अगर क्रिसमस के विच असी हैगे आ असी सैलीब्रेशन के विच हैगे आ जे किसी के मन में कोई उदासी है जे कोई परेशानी है तो कढ दईए क्योंकि खुशी मिल गई है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। जे किसी की बीमारी किसी नूं बीमारी है तो वह दुआ करे अपने वास्ते भी प्रभु मैं खुशी में शामिल होना चाहना मेरी बीमारी दूर करो मेरे मैनू आनंद मिले मैनू शांति मिले जो तुसी मंगोगे तुहाडे वास्ते हो जाएगा। बोलो हालेलुया हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह ने मैं अज सुबह दुआ कर रहा सीगा और मैनू वह वचन याद आ गया मती दी अंजील 9 अध्याय विच यीशु मसीह ने आख्या जिदा की प्रार्थना करोगे उदा का ही काम होगा। हालेलुया हालेलुया। यीशु मसीह ने की आख्या जिदा के तुहाडे विचार है तुहाडे वास्ते उदा का ही होगा। जे असी प्रभु नाल जुड़ के गल करते हैं तो साडे सवाल जिहड़े पूरे हो जाणगे हल हो जाणगे क्योंकि सानू खुशी मिल जाएगी। बोलो हालेलुया हालेलुया। हाँ जी
क्रिसमस त्योहार जो है वो खुशी लेके आया, वो दूजा पॉइंट है वो चानन लेके आया। बोलो हालेलुया हालेलुया। खुशी दे नाल सानू, खुशी दे त्योहार विच सानू की मिलता है जी? बोलो त्योहार विच सानू की मिलता है? चानन मिलता है। साडे विचों नेरा निकल गया। सुनिए, कुछ समय पहला तुसी इस चीज ते गौर करो कि जदों तुसी प्रभु दे विच आए सीगे किद्दां दीआं आदतां सीगीआं, चोरी करन दा सुभाअ, गालां कढ़न दा सुभाअ, लड़ाई करन दा सुभाअ, और बहुत सारीआं इदां दीआं आदतां जिहड़ीआं सीगीआं जदों प्रभु दा वचन सुणिआ ते प्रभु दे वचन सुण के ये सारा कुछ अंदरों निकल गया। और जदों किसे दे वास्ते गुस्सा आया ते वचन सुन के गुस्सा निकल गया, और जदों कह सकते हैं बहुत इदां दी आदतां जिहड़ियां परमेश्वर नूं चंगीआं नहीं लगदियां, जदों जदों वचन सुनिया तो वह सारा कुछ अंदरों निकल गया ते अंदर की आ गया जी? चानण आ गया। हालेलुया। बोलो अंदर की आ गया है? चानण आ गया। इंसान पाप दे साए विच सी, इंसान नेरे दे विच सीगा, इंसान चिकड़ दे विच फसिया होया सीगा, इंसान नूं कह सकदे आ एक दिन नरक विच जाण वाला सीगा, लेकिन वह नरक तो छुट के एक कह सकदे स्वर्ग विच जाण दी उम्मीद मिल गई है। ये चानण है। बोलो हालेलुया हालेलुया। प्रकाश जिहड़ा आ गया इंसान दे जीवन दे विच, ये चानण है। हाँ जी, पढ़िए मत्ती दी अंजील 4:16। मती दी अंजील 4:16 पढ़िए। जेड़े लोग अनेरे विच बैठे हुए सन, जेड़े लोग अनेरे विच बैठे सी जिन्हां नूं कोई उम्मीद नहीं सी, सुनिए, जेड़े लोगों नूं कोई उम्मीद नहीं सी, जिन्हां नूं नहीं सी पता भी असी की करना हैगा। सो अज अज असी बहुत सारे काम धंधे करदे हैगे आ, लेकिन उस तो ज्यादा जरूरी है कि असी बंदगी करदे आ। जे इंसान बंदगी नहीं करता तो वह अपने आप नूं बहुत खाली महसूस करता है, उसनूं पता लग गया कि मैं बंदगी करनी है। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਉਦੋਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈਡ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲੇਗੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਆਨੰਦ ਆਏਗਾ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਗੀ ਕਰੋਗੇ। ਇਹ ਚਾਨਣ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਬੋਲੋ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਚਾਨਣ ਹੈ। ਇਹ ਚਾਨਣ ਹੈ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਬੰਦਗੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਆਹ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਆਹ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਕੱਲ ਨੂੰ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਜ ਬੰਦਗੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਜ ਬੰਦਗੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਇਹ ਚਾਨਣ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣ ਆ ਗਿਆ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਹੁਣ ਹੁਣ ਕਿਸਾ ਦੇ ਨਰਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਵਾਲਾ, ਹੁਣ ਰਸਤਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜੀ? ਸਵਰਗ ਦਾ ਰਸਤਾ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਕਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ? ਸਵਰਗ ਦਾ ਰਸਤਾ। ਹੁਣ ਸਵਰਗ ਦਾ ਰਸਤਾ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਇਹ ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਕਿਸਾ ਦੇ ਸਬੱਬ ਹੈ। ਸੋ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਿ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਚਾਨਣ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਿਸਾ ਦੇ ਜੀਵਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਪ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਪਾਪ ਦੇ ਬੰਧਨ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪਾਪ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਹੈ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲਣਾ। ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲਣਾ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮੁਕਤੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ ਜੀ ਛੁਟਕਾਰਾ। ਆਈਏ ਅਸੀਂ ਬਚਨ ਪੜਾਂਗੇ ਮੱਤੀ ਦੀ ਅੰਜੀਲ 1:21 ਆਏ ਦੀ ਆਏ। ਮੱਤੀ ਦੀ ਅੰਜੀਲ 1:21 ਆਏ ਦੀ ਆਏ। ਅਤੇ ਉਹ ਹਾਂਜੀ ਪੁੱਤਰ ਜਨੇਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਦੂਤ ਸਵਰਗ ਤੋਂ ਉਤਰਿਆ ਔਰ ਆਣ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਮਰੀਅਮ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ, ਮਰੀਅਮ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਜਨੇਗੀ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਸਵਰਗ ਤੋਂ ਆਇਆ ਔਰ ਆਣ ਕੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਔਰ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਨੇਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੀ? ਤੂੰ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਜਨੇਗੀ। ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਤੂੰ ਉਹਦਾ
नाम यीशु रखी। तू ओदा नाम की रखना है जी। स्नेहा कितो आया है? बोलो कितो आया है? स्वर्ग तो आया है। और यीशु दा नाम कितो आया है जी? स्वर्ग तो, नाम भी स्वर्ग तो आया है। वो स्वर्ग तो सी, यीशु मसीह धरती दा इंसान नहीं सी। वो इस संसार विच आण के मनुखा विच आण के डेरा ला लिया, पापी लोकां दे विच आण के डेरा ला लिया, लेकिन यीशु मसीह कित्थों सीगे? स्वर्ग तो सीगे। हां जी, तू ओदा नाम यीशु रखी क्यों जो ओ अपने लोकां नूं, क्योंकि ओ अपने लोकां नूं, क्योंकि अपने लोक कौन है? परमेश्वर ने इंसान नूं मिट्टी तो तैयार किया और परमेश्वर ने मिट्टी का बुत बना के ओहदे विच अपना साह फूक दिता। इंसान जिउंदी जान हो गया। इंसान नूं परमेश्वर बहुत प्यार करता है क्योंकि परमेश्वर ने इंसान नूं अपने हथां दे नाल बनाया। किदां बनाया है जी? जदों परमेश्वर ने सृष्टि नूं बनाया तां सारियां चीजां नूं शब्द नाल बनाया। ऐ बन जाए, ए बन जाए, ए बन जाए, सारा कुछ शब्द नाल बन गया। लेकिन इंसान नूं परमेश्वर ने शब्द नाल नहीं बनाया, इंसान नूं परमेश्वर ने अपने हत्थां नाल बनाया। बोलो हालेलुया, हालेलुया। इंसान परमेश्वर दी की है? कारागरी है। इंसान परमेश्वर दी की है जी? कारागरी है। सो इत्थे असीं देख रहे हां कि फरिश्ते ने आण के मरियम नूं कहा ओ अपने लोकां नूं बरकत देवेगा, अपने लोकां नूं बचाएगा, अपने लोकां ते दया करेगा। हां जी पढ़िए, जो ओ अपने लोकां नूं, हां जी, उहनां दे पापां तों बचावेगा। उहनां नूं अपने लोकां दे, अपने लोकां नूं उहनां दे पापां तों की है? बचावेगा। हां जी, छुटकारा मिल गया, पापां तों छुटकारा देवेगा, पाप दे बंधन तों बाहर कढेगा। बोलो हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह दे आउण तों पहलां पाप राज कर रिहा सीगा। ध्यान नाल सुणिए, यीशु मसीह दे बच्चो, हां भई कुछ गवाचा नहीं, गवाचा बोलणा नहीं फिर। हालेलुया, हां जी। यीशु मसीह दे आउण तों पहलां पाप राज करदा सीगा, मौत दा राज सीगा। मौत दा मतलब कि लोक नरक विच जा रहे सीगे। नरक नूं मौत आख्या गया, नरक नूं इक दूजी मौत आख्या गया। नरक नूं की आख्या गया है? दूसरी मौत आख्या गया। सो इंसान परमेश्वर तो दूर सीगा, गुनाहगार सीगा, पाप दे विच फसिया होया सीगा और इंसान नरक विच जा रहा सीगा, मौत विच जा रहा सीगा। इसे ही चीज नूं नेरा आख्या जांदा है। इंसान नेरे विच फसिया सीगा और परमेश्वर दा और इंसान दा कह सकदे आ रिश्ता टुटा होया सीगा। उस तो पहला इंसान पापी हालातां दे विच परमेश्वर इंसान दे नाल निराश सीगा। परमेश्वर इंसान दे नाल गल नहीं सी कर रहा है। सो यीशु मसीह दे आउण दे वसीले नाल इंसान ते परमेश्वर विच सुलह हो गई। बोलो हालेलुया। वचन विच लिखा यीशु मसीह ने आण के वैर विरोध दी कंध नूं की है? ढा दित्ता। हालेलुया। सो यीशु मसीह ने आण के एक विचोले दी तरह इंसान ते परमेश्वर दे विच की है? सुलह करवाई। सो यीशु मसीह ने सारे लोकां दे पाप आण के अपने उपर की है? चुक लिया। सो इंसान दा सारा बोझ चक लिया और अज यीशु मसीह तुहानू ते मैनू की कहिंदे? अपनी सारी चिंता मैनू दे दिओ, मैनू तुहाडा की है? फिक्र है। बोलो हालेलुया, बोलो हालेलुया, हालेलुया। सो यीशु मसीह दे आउण दे नाल छुटकारा मिलिया है। बोलो यीशु मसीह दे आउण दे नाल की मिलिया है जी? क्रिसमस दे द्वारा यीशु मसीह दे आउण दे वसीले नाल सानूं मुक्ति मिली है। असीं पाप दे बंधन तों की है? छुट गए हां। बोलो हालेलुया, हालेलुया। हांजी हांजी, अगे देखदे हां कि क्रिसमस दे द्वारा असीं मुक्ति पाउंदे हां। हालेलुया। हांजी हांजी, बहुत सारे लोगों का विचार है कि जे कोई दुखी लाचार हुंदा तां लोग कहिंदे रब्बा इहनूं मुक्ति दे दे। इह मुक्ति नहीं है। कोई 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 दुखी है, कोई लाचार हैगा तां लोग कहिंदे इहनूं तां रब लै जावे, इहनूं तां मुक्ति मिल जावे। इह मुक्ति नहीं है। मुक्ति इह है कि इंसान पाप दे बंधन तों आजाद हो जावे। इक पापी बंदा जे संसार उत्ते चले भी गया, दुख तो मुक जाने हैं, शरीर के दुख मुक जाने, लेकिन एक दिन फिर नरक विच जाएगा। ये दूजी मौत है। अगर इंसान इस संसार उते हैगा, बेशक दुखी भी हैगा, बेशक कह सकते हैं गरीबी विच भी हैगा, किसी माड़े हालात विच भी हैगा, लेकिन परमेश्वर रहन नहीं दिंदा। परमेश्वर इंसान नूं
छोटे पद्धर तो उठा के उपर कर रहा है। बोलो हालेलुया। माड़े हालातों में परमेश्वर नहीं रहने दिंदा। जिहड़े लोग सच्चाई नाल दे रास्ते चलते हैं, वचन में लिखा है व्यवस्था 28 दे विच लिखा है, जे मन ला के तुसी मेरे हुक्मां नूं मन्नोगे। हालेलुया। की लिखा है? जे मन ला के मेरे हुक्मां नूं मन्नोगे तो लोग तुहानूं की है वेखणगे, लोग तो डरनगे। मैं तुहाडे खाण पीण नूं बहुत वधावांगा, होर भी बड़ी लंबी लिस्ट है, लेकिन मैं इन्ना ही बोलना चाहुंदा। सो जिहड़े लोग उहदे हुक्मां नूं मन्नदे है, परमेश्वर उहनां नूं गरीब नहीं रहण दिंदा, कंगाल नहीं रहण दिंदा, परमेश्वर उहनां नूं उच्चे करदा है। बोलो हालेलुया। बोलो हालेलुया। तो जदों यीशु मसीह इस संसार उत्ते आए तो उन्होंने संसार दे वास्ते मुक्ति का इंतजाम किया, क्योंकि परमेश्वर दा ते इंसान दा कह सकते निराशा सी, इंसान नहीं सी निराश, परमेश्वर इंसान ते निराश सीगा, क्योंकि परमेश्वर बहुत पवित्र है, परमेश्वर अति पवित्र है। इंसान गुनाहगार, सुलह हो जाएगी, रिश्ता कायम हो जाएगा, इंसान पापी है, परमेश्वर बहुत कैसा दिया पवित्र है, और रिश्ता कायम होवेगा नहीं। सो यीशु मसीह ने आन के अपनी दया दे नाल, अपनी कृपा दे नाल इंसान नू धर्मी बनाया। बोलो हालेलुया। और धर्मी दा ते परमेश्वर दा कैसा दे रिश्ता कायम हो सकदा? बोलो हालेलुया। आइए असीं वचन पढ़ांगे, लूका दी अंजील 2:30-31। लूका दी अंजील 2:30। ध्यान नाल सुनना। हालेलुया। क्योंकि मेरियां अखां हांजी ने तेरी मुक्ति दिठी। हांजी हांजी, असीं देखदे हां कि एक यीशु मसीह दे आउण तों पहलां एक बंदा बहुत धर्मी सीगा, शमौन उहदा नाम, और उहदे उत्ते पवित्र आत्मा ने एक भेत खोलिया कि जदों मुक्तिदाता आएगा ते तूं तेरी मौत फेर होएगी, तूं फेर जाएगा। वह देखना भी चाहता सी, यीशु मसीह नूं देखना चाहता सी। जदों यीशु मसीह ने जन्म लिया तो उन्हें जाके उस बंदे ने जाके यीशु मसीह नूं चुकिया, उन्हें यीशु मसीह बच्चे दे रूप च सीगे, बच्चा सीगे, और जदों जाके उन्हें यीशु मसीह नूं जाके चुकिया और उन्हें यह दुआ की, उन्हें पता सी कि हुण जिहड़ा पवित्र आत्मा ने मेरे ते भेत जाहिर किया वह पूरा होने वाला है। हाँ जी, पढ़िए वचन। ਜਿਹੜੀ ਤੈ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਮੁਕਤੀ ਦੇਖੀ ਆ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਅਜੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਬੱਚਾ ਹੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੀ ਮੁਕਤੀ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਭੇਦ ਖੁੱਲਾ ਸੀਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਭੂਤ ਭੂਤ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਭੂਤ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ। ਸੋ ਭੂਤ ਇੱਕ ਆਤਮਾ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਭੂਤ ਇੱਕ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਆਤਮਾ ਹੈ। ਸੋ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੇਤ ਹੈ ਅਜੀਜ਼ੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਖੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਭੇਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲਦੇ? ਉਹ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਮਨ ਲਾਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭੇਤ ਕੀ ਹੈ? ਖੁੱਲਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਖੁੱਲਦੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮੰਗਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭੇਤ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੇ। ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਸੋ ਇਹ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਦਾ ਭਗਤ, ਇੱਕ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਭੇਤ ਖੋਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੇਰੀ ਮੁਕਤੀ ਉਦੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦਾਤਾ ਨੂੰ ਦੇਖੇਗਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ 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 ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਮੁਕਤੀ ਦੇਖੀ ਆ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਸ਼ਮੌਨ ਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ? ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਮੁਕਤੀ ਦੇਖੀ, ਮੈਂ ਮੁਕਤੀ ਦਾਤਾ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤ੍ਰਿਪਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਪਰਾਈਆਂ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਉਜਾਲਾ ਕਰਨ ਲਈ ਜੋਤ, ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਏ ਸ਼ਨਾਜ ਦੇ ਨਾਲ, ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਏ ਲੱਗੀ।
प्रभु जी तो हड़ा धन्यवाद हालेलुया लॉर्ड ऑफ लॉर्ड हालेलुया किंग ऑफ किंग हालेलुया ओ मेरे पातशाह जी तो हड़ा धन्यवाद हालेलुया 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 लॉर्ड जीसस स्वामी जी राजा जी तो हड़ा धन्यवाद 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 हालेलुया तारीफ करते खुदावंद जो इंतजार करते सी आज दे दिन दी खुदावंद ओ दिन साडे विच लेके आए असी ताडे बहुत धन्यवादी असी ताडे बड़े शुक्रगुजार सानू इकट्ठे होण च मदद कीती प्रभु जी बच्चों ने सब ने मिलके खुदावंद गीत भजन गाए और ताडे वचन च सिखिया पिता हालेलुया और बच्चों ने परफॉर्म करके खुदावंद तेरे नाम नू उच्चा कीता असी सारे मिलके बड़े प्रसन्न हैगे हालेलुया हालेलुया ए सारियां खुशियां प्रभु जी क्रिसमस तो मिलियां हन बड़े दिन तो मिलियां हन यीशु मसीह ने आने के नाल मिलिया हन हालेलुया री बार रबा रखा रबा री बार रबा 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 प्रभु जी तुहाडे विच आनंद है तुहाडे विच शांति है तुहाडे विच तसल्ली है जिहड़े लोग तुहाडे विच आउंदे तुसीं उहनां दे घरां विच खुशी लै आउंदे हो उहनां दे जीवन च खुशी आ जांदी है आनंद आ जांदा है रोणा चले जांदा है दुख चले जांदे समस्या चले जांदी है तुहाडा शुक्र है प्रभु जी तुहाडा शुक्र है ऑलमाइटी गॉड सेवियर हमेशा कोई भी दुष्ट की चाल कम ना कर सके सारी अंधकार की शक्ति यीशु मसीह के नाम विच बंद रहे हालेलुया जिन्ने भी लोग इस विच आउंदे ओ आशीष पाउण बरकत पाउण तुहाडे खादम जन तुहाडे खुदावंद काम करने वाले नूं बल दिओ शक्ति दिओ मजबूती दियो मजबूत होके आए खुदावन ताडी महिमा होवे हालेलुया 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 राजा जी तुहाडा धन्यवाद प्रभु जी तुहाडा धन्यवाद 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 दिल दीयां गहराइयां तो प्रभु जी तुहाडा धन्यवाद यीशु मसीह दे नाम विच मंगदे हां यीशु नासरी दे नाम विच मंगदे हां आमीन सब नु जय मसीह की